तो चलो अनमोल भाई जी, ये वीडियो देखते यहाँ हैं। लिखा है कि आप चलो कानपुर वीडियो से देख हैं, लेते हैं, आपको क्या कॉमेडियन होता है। पसंद है, तो आप हर्ष गुजराल के पीछे ठीक क्यों है। नहीं आते? क्योंकि मुझे तो समय पसंद है। ये भी ठीक है। क्यों आई हूँ मैं लेटेंट? लेट में बट व्हाई डू यू वांट टू ब्रेक माय हार्ट? बिकॉज आई हैव अ टेस्ट। जस्ट बिकॉज तुम्हारे पास अब शौहरत बढ़िया है। था गुरु। नहीं नहीं, बहुत सही, प्लीज बोलो। लुक्स मैटर। भैया जी, चामड़ी आपको- चमकते हो लका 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 लका